ये है गाइस एयरपोर्ट्स एप्पल की तरफ से, जो हमारे जैसा नॉर्मल ज़िंदगी तो नहीं जीता है, ये भाई थोड़ा सा मेंटो ज़िंदगी जीता है, हाई फाई ज़िंदगी। और आज के इस वीडियो में इसी एप्पल एयरपोर्ट्स के बारे में बात करने वाला हूँ। इसका जो प्राइस है गाइस वो 17,000 है ऑन इंडियन मार्केट, एंड 17,000 में सीरियसली इसको क्या बाय करना चाहिए इन 2021। हे गाइस, मैं कहूँगा आप सभी को पहले इसको ट्रैकिंग के नए वीडियो में स्वागत करता हूँ। अगर आप भटक के मेरे चैनल में बाई चांस आ चुके हो, अगर वीडियो पसंद आ जाते हैं तो सब्सक्राइब करके जाना, एंड लाइक शेयर ये सब तो आपको पता ही है। लेकिन आज के इस वीडियो में इसका रिव्यू करने वाला हूँ। मैं थोड़ा टाइम से इसको यूज़ करके आ रहा हूँ, एंड आज मैं फिजिकल इंप्रेशन दूंगा इसके ऊपर, एंड देखते जाओ इस वीडियो को। एंड चलिए इस वीडियो में विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आगे बढ़। पहले का इसकी कनेक्शन से बात करता हूँ, बिकॉज अभी थोड़ा सा एयरपोर्ट्स मैंने पहन लिया। देखिए आप फिटिंग क्वालिटी देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा इजीली एंड काफ़ी आराम से, मतलब परफेक्ट फिट हो जाता है। एज यू कैन सी काफ़ी आराम से फिट होता है, बिकॉज ऑफ यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा ये वाला एंगल की वजह से ये काफ़ी आराम से आपके कानों में फिट हो जाएगा। बाकी इसकी मैं कनेक्शन की बात करूँ, अभी टू बी ऑनेस्ट मेरे पास तो आईफोन नहीं है, एप्पल का आईफोन नहीं है मेरे पास इसको कनेक्ट करके दिखाने के लिए, तो मैं एंड्रॉइड फ़ोन में ही कनेक्ट करके दिखा सकता हूँ। और कनेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पे आप जब इसको खरीदोगे फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पे कनेक्शन में प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है इसका जो कनेक्शन। यहाँ पे कनेक्शन इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी है नहीं, लेकिन कुछ ऐसा इंटरफेस आता है जब आप एप्पल के किसी फ़ोन से कनेक्ट करोगे, सीरी यहाँ पे दिखाता है, सीरी से ही बात करके आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। तो ऐसा इंटरफेस, ऐसा प्रीमियम इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। तो एग्जैक्टली इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी है नहीं, लेकिन कर सकते हो। कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा ईजी है ब्लूटूथ का इसका, सो ऑनेस्ट आप देख सकते हो। एंड अगेन अभी यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूँ। बाकी साउंड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो साउंड क्वालिटी इसमें इतना ज़्यादा मुझे बेहतर देखने को नहीं मिला। अब अगर बोलेगा तो काफ़ी ज़्यादा मैजिक वाला साउंड देखने को मिलता है, ऐसा तो कुछ देखने को नहीं मिलता 17,000 के प्राइस सेगमेंट में। मैंने वन प्लस बड्स भी यूज़ किया जो 5,000 के बीच में आ जाता है, तो उसका जो साउंड क्वालिटी है मुझे इससे भी थोड़ा सा बेटर देखने को मिला। हाँ कि इसमें कुछ भी मतलब फालतू के साउंड्स, एनोइंग साउंड, मतलब अगर आप कुछ भी हो जाए तो ऐसे देखने को नहीं मिल रहा है। इसमें काफ़ी क्लियर क्रिस्टल साउंड देखने को मिलता है एयरपोर्ट्स में, जो वन प्लस के बस में थोड़ा कभी कभी ग्लिच हो जाता है। हाँ, लेकिन साउंड की बात करो तो साउंड परफेक्ट है, इतना ज़्यादा लाउड बेस आपको इसमें ऑब्वियसली देखने को नहीं मिलेगा। बेस क्वालिटी इज़ नॉट सो गुड एनफ, लेकिन साउंड मेरे हिसाब से 17,000 के प्राइस सेगमेंट में जो एप्पल देता है वही दिया है एप्पल ने। इतना ज़्यादा खास आपको तो कुछ यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। एज यूजली बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ऑब्वियसली बिल्ड क्वालिटी इसमें थोड़ा सा बेटर देखने को मिलता है। मेटल प्लास्टिक का यूज़ किया है तो बिल्ड क्वालिटी ऑब्वियसली बेटर है। अगर मैं इसकी सेफ्टी की बात करूँ, IPX4 का रेटिंग मिल जाता है जो इसको बनाता है वाटर रेजिस्टेंट। अब ज़्यादा हैवी वाटर में मत इसको लेकर जाइए, लेकिन ये पानी को झेल सकता है आराम से। अगर मैं बैटरी लाइफ की बात करूँ तो ये बोलता है कि 3 आवर्स का बैटरी लाइफ आपको देखने को मिलेगा विद सिंगल चार्ज, मतलब टॉक टाइम देखने को मिलेगा 3 आवर्स ऑफ टॉक टाइम, 3 आवर्स ऑफ बैटरी लाइफ नहीं, टॉक टाइम विद सिंगल चार्ज। एंड यहाँ पे फुल बैटरी लाइफ की बात करूँ तो कितना टाइम ये चलेगा एक फुल चार्ज होने के बाद, तो 1.5 डे ये आराम से चल जाता है, उसके बाद बंद हो जाता है। यहाँ पे आपको माइक भी देखने को मिल जाता है, जहाँ पे मैं अगर माइक की साउंड आपको सुनाने की भी कोशिश करूँ तो आपको माइक का एक डेमो दिखा देता हूँ। अभी जो गाइस ये साउंड है इसके माइक से शुरू हो रहा है, मतलब ये जो ऑडियो क्वालिटी आप सुनाई दे रहा है आपको अभी इसके माइक से शुरू हो रहा है। तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं इसका ऑडियो क्वालिटी आपको कैसा लगा। अभी गाइस ये बताता हूँ सीरियसली वर्थ ही है या नहीं। बेसिकली मुझे लगता है कि आप सब लोग अगर यहाँ तक आप लोगों ने वीडियो देखा है तो यही जानने के लिए, यही मेरे मुंह से सुनने के लिए आप सब देख रहे होगे कि ये सीरियसली वर्थ ही है क्या नहीं। 17,000 के प्राइस सेगमेंट में ये आता है। तो मैंने काफ़ी सारे यूट्यूब में इसके बारे में वीडियोज़ भी देखा। जब मैंने इसको लाया नहीं था अपने घर में, जब मेरे पास था ही नहीं, तब सभी ने बोला था कि दिस इज़ द बेस्ट एयरफोन्स यू हैव एवर यूज। तो मुझे जो लगता है ये बात सही में सत्य है। मतलब क्या बताओ क्या इसका, मैंने आपकी थोड़ा देर पहले मैंने बताया था कि इसमें साउंड क्वालिटी इतना ज़्यादा हैवी, इतना ज़्यादा मतलब ऊपर लेवल तक देखने को नहीं मिलता। लेकिन जो साउंड आपको चाहिए ना, जो साउंड आप मतलब एक्सपेक्ट करते हो कि यही साउंड मुझे चाहिए, एक ब्यूटीफुल जो आवाज़ मिलना चाहिए टी बेस से, तो वो साउंड आपको इसमें देखने को मिलता है। इतना लाउड बेस नहीं, इतना कम बेस नहीं, एकदम मिनिमल बेस जो आपको चाहिए होता है ना, जो हर टी बेस नहीं दे सकता, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा। जो इसका केस क्वालिटी है, सबसे बड़ी चीज़ ये स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है, प्रीमियमनेस तो इसमें है ही। तो उसी सबको मिला के देखे तो ये वर्थ हो सकता है। लेकिन उन लोगों के लिए वर्थ हो सकता है जिनके पास पैसा है इतना, मतलब जो लोग आईफोन अफोर्ड कर सकते हैं, ये भी शायद अफोर्ड कर लेंगे। मैं तो यार बजट में ही ठीक हूँ मेरे हिसाब से, लेकिन मैं इसको ख़राब नहीं बोलना चाहूँगा।
लेकिन मुझे ये भी लगता है कि 10,000 के नीचे भी काफ़ी सारे आजकल टी अवेलेबल है जो काफ़ी सारे फीचर्स प्रोवाइड करते हैं, तो वो सब भी आप चेकआउट कर सकते हो इसको, अगर इसके पास जाने के लिए आपके पास पैसा नहीं है तो। लेकिन ऑब्वियसली गाइस दिस इज़ बेटर यू नो। एंड क्या एयरफोन्स है भाई, मैं थोड़ा टाइम यूज़ कर रहा था, उसके बाद ही मुझे यार आप फील करते हो जब आप मूवी देखते हो इससे, नहीं तो गाना मतलब गाना सुनने से इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। जब आप 1 घंटा 2 घंटे की मूवी देखोगे ना, तब टी का फील आपको देखने को मिलता है, सुनने को मिलता है। And क्या ही बात करो यार। बेसिकली इस वीडियो को मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ। एनी चांस अगर आप मेरे चैनल में आ चुके हो और फिर से बता रहा हूँ और यहाँ तक पहुँच चुके हो तो सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन को भी दबा देना, और मिलता है उस नए वीडियो में। तब तक के लिए जाएं, तब तक ट्रैक इन एंड दिस मी साइनिंग ऑफ।